करके भी कभी जो खत्म न हो, ये प्यार का वो अफसाना है। तुम भी जो हमारा। और कल्लो कैसी हैगी? बिना दूध की चाय पी रही और क्या? सोच रही हूँ बाल कटवा, बड़े बड़े हो गए हैंगे। साले 7 दिना से पागल कुतिया लग रही पूरी। कल्लू नाई के पास न लिए, पैसा मांगा था वो, पैसा मांगे पप्पी दे दो साले के गाल पे। बहुत टॉप सही जा रही थे, ऐसी लगी रहे। नूर की रानी आ गई हैगी, पूरी 3 पप्पी दे के आई कल्लू नाई को। 4 मांग रहा हो तो आराम कहा है को सिरे आ गई का। अरे बगू ये टिल्लू चमार को, ए हेलो हेलो टिल्लू चमार हराम खोर जो को आगा हमारे घर है साले। फोन टाइम पे उठा कर तो से आप यहाँ मत बैठो ना। हम नहीं बैठेंगे अंदर। अंदर क्यों नहीं बैठोगे? नहीं, हम यहीं बैठेंगे साहब जी। कुर्सी में बैठ के खाना आराम से। यहाँ अच्छा लगता है, हम वहाँ नहीं खवाएंगे साहब। वहाँ क्या दिक्कत है खाने में? दिक्कत नहीं सर, हमारी पर्सनैलिटी खराब हो चुकी है। पर्सनालिटी खराब हो चुकी है? क्या खराब हो चुकी है? ना खिला रहा हूँ, रो मत रो मत रो मत रो मत। और मंगवाऊं? हाँ और नहीं। 4 दिन से भूखा था और आपने पूछ लिया आ जाओ। मैंने पूछा बाबूजी मैं भी आ जाऊँ। 4 दिन से भूखे थे आप? आपने दारू पी ली? ये बता रहा था आपने पीछे दारू वारू। हम तो आपकी मदद करना चाहते हैं, आप दारू पी के वैसे। नहीं सर, नहीं सर। चलो आ जाओ, नहा धो लो, कपड़े वपड़े लेके आए, उठो आ जाओ। ओबे मेरी जान जिसान पर्स। ओ मैडम क्या है? मेरा बॉयफ्रेंड हैगा। लो इंग्लिश में सुनना चाह रहा हूँ, इंग्लिश में भी सुन लो। आई हैव अ बॉयफ्रेंड। रावण मरते मरते राम जी से कह गया था कि मैं तुमसे हर चीज में बड़ा हूँ, छल बल बुद्धि विवेक, यहाँ तक कि मेरा लंका भी सोने का है और तुम्हारे राज से बहुत बड़ा है। मैं फिर भी युद्ध हार गया। जानते हो क्यों? क्योंकि मेरा भाई मेरे विरोध था और तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ था। इसीलिए कहता हूँ दोस्तों कि अपने फैमिली के साथ अंदरूनी एकता बना कर रखो, क्योंकि किसी भी लकड़ी के कटने का कोई किस्सा नहीं होता। किसी भी लकड़ी के कटने का कोई किस्सा नहीं होता अगर कुल्हाड़ी के पीछे लकड़ी का हिस्सा नहीं होता। जब तक बेटा मम्मी बोले तब तक बेटा तेरा है। अब तेरा बेटा डार्लिंग बोले अब तेरा बेटा मेरा है। बेटा बेटा ना कर सासू, अब तेरा बेटा मेरा।